इसमें रहता है तो बचता नहीं है, इसमें रहता है तो यहाँ पर बज रहा है। अरे यार क्या बज रहा है इससे, ऐसे तो बजना नहीं चाहिए था, कुछ तो गड़बड़ है यहाँ पे। इसको ऐसे बटन, ये वाला बटन चिपते हैं तो ऐसा आवाज़ दे रहे हैं। एसी वाला ही कुछ बज रही जगह, खोल के चलो बनाते हैं इसको। तो हम लोग अभी इसे खोलेंगे, इसको लगाएंगे, फिर क्विक है ये, और इसी से बनाएंगे देसी जुगाड़। अभी सर्विस सेंटर जाएंगे, उसे कितना न कितना पैसा ले लेगा। चलो अब खोलो इसको, हटाओ हटाओ हटाओ, देखना तोड़ मत देना, प्रेम से करो। इसको हटाओ। यहाँ पे एक मोटर रहता है, ये साइड अंदर में पता नहीं दिख रहा है कि नहीं, ये रहा इस साइड, वो ही खराब है शायद। अब उसी का बनाते हैं। चलो, ये मेरा एसी वाला कंपाउंड हो गया, ये क्या बोलते हैं, ब्लोअर वाला फ़ैन है यहाँ, एसी वाला फ़ैन ही जगह है। करो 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 जल्दी जल्दी। ये मेरा डॉक्टर साहब गाड़ी को ऑपरेशन कर रहे हैं, ओटी में अभी ऑपरेशन थिएटर में रखे हैं। थोड़ा लाइट लाओ रे बाबा। हाँ, लाइट लाओ, लाइट लाओ। लो जी, देसी जुगाड़ वाला लाइट दिखा। कौन वाला मोटर खोलना है, हम दिखाओ तो। बताओ, बोलो ना। ये वाला मोटर खोलना पड़ेगा। ये वाला मोटर खोलेंगे अभी। ये वाला यहाँ से केबल निकालते हैं, जो था केबल इसको निकाल दिए हैं। अब यहाँ पर एक नट है, फिर ऊपर में। तो चलिए खोल के आपको दिखाते हैं। अरे बाबा, वीडियो का चक्कर में बनता ही नहीं। इसको खोला जाए। कौन कितना, ये कौन सा नट है? अच्छा, पहले लोग को हटाना पड़ेगा ना। हटाओ। आराम से खोलो, नहीं तो इधर मिलता नहीं है ये पार्ट, हमको ऑनलाइन मंगाना पड़ेगा नहीं तो। टूटिएगा। हाँ, करके चिपका देंगे। तो यहाँ पे रहता है गियर। अच्छा, यही गियर से स्मूथ से वर्क करता है। उसको निकालेंगे गियर को, तभी अच्छा से घूमेगा। देखो, उल्टा पुल्टा मत लगा देना। ऐसे ही था ना, नहीं तो उस बार जैसे तुम उल्टा लगा दिया था। चढ़ रहेगा ऊपर, हमको लग रहा है चढ़ रहा है। यहाँ से चढ़ता है थोड़ा सा ना वो जगह, और वो ठीक है उसी में, और कि यहाँ पर अटकता है ना, तो उसी में और फेविक्विक अथी लगा दो ना, वही को ना, उसे पूरा मत को तोड़ो, उसी में लगा दो। इतना छोटा छोटा के लिए काहे हम सर्विस सेंटर जाएंगे फालतू का। स्मार्ट वर्क करो, स्मार्ट वर्क।
अरे यार ये फोम का टुकड़ा लिया, उसके बाद क्या करेगा? टूथपिक दो ना, हम्म? टूथपिक। ये छोटा निकाले। ये कौन है रे महारथी? इधर आगे बताओ, आगे लो लो लो। लीजिए मैडम आपका टूथपिक। ढेर सारा है बोला और अरे ढेर सारा है रे। लीजिए मैडम, कर लो। घसकिए इस जगह से। तुम लोग नहीं ना किए हैं इसे। कर लो। ये बंद करो और बंद करो। ये वाला फॉर्म को यहाँ डालेंगे, यहाँ पर जहाँ पर ये लगता है। ये क्या चीज़ है? थोड़ा जोर से बोलो। जहाँ पर ये घूमता है, ये वाला घूमता है ना, तो इसको ऊपर चढ़ जाता है यहाँ पर। तो यहाँ ना चढ़े बोल के इसको लगा के फोम को लगाएंगे और फेविक्विक लगाएंगे तो टाइट हो जाएगा। फोम पकड़ेगा, पिघल नहीं जा जाएगा? गर्म होकर धुआं निकलेगा। देखते हैं, ट्राई करने में क्या जाता है। चाहता तो कुछ नहीं है। इसका में लगाते हैं, उसका में लगल है ना, इस बार इसका में लगाएंगे। कहाँ है रे भाई? मुझे इसका ढक्कन नहीं था तो सुई का पड़ा। ऐसे तेरा हाथ ही में चिपक जा रहा है ब्रो। वे तो अरे धुआं निकल रहा है। ये कहाँ टिकाएगा? वो वाला कपड़ा नहीं था वो वाला? हाँ पता नहीं। हाँ ये तो ले। क्यों कपड़ा भी है टाइट तो हो गया। देखो अभी करके, उल्टा मत लगाना। टाइट तो होगा थोड़ा। और टक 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 बजेगा तो ये कपड़ा का लगाते हैं। ये सब क्या देखने को मिल रहा है? सस्ता में बनाएंगे तेरी संतो। अरे सस्ता चले, चांद तक नहीं तो शाम तक। वही होगा। अरे यार ये तो धुआं निकल जा रहा है, रिएक्शन हो रहा है। तब ना टाइट होगा। गाड़ी के अंदर धुआं। वाह, रुको सेट करके देखते हैं। देखो टाइट तो होगा, चल। चढ़ेगा तो नहीं। एक बार रुको अच्छा से लगा लेते हैं, उसके बाद एक बार ऐसे ही कनेक्शन करके देखेंगे। अरे इसमें भी आ गया कहीं? घूमेगा नहीं, नहीं तो देखो उसका में नहीं आएगा जी। पूछ दो ना उसको। ये हो जाएगा ना। छोड़ दो, हो जाएगा। अरे ये लाइट बढ़िया है जब लॉगिंग करने के लिए। तो इतना में सेट करेंगे, थोड़ा गैप रखेंगे। कितना में सेट करेगा?
पहले ही टाइट होता था ना, इससे टाइट। पर अभी इसको थोड़ा गैप देंगे, यहाँ पर, ताकि पता चले कि आवाज़ दे रहा है कि नहीं। फिर ये वाला गियर था जो निकाले थे, इसका सब चीज़, और फिर इसका कवर जी था वो जैसा था वैसे लगा देंगे। या लग गया। या फिर अभी कनेक्शन करना पड़ेगा यहाँ पर, या वहाँ पर था बोला, तब पता चलेगा आवाज़ दे रहा है कि नहीं। या तो लगाओ कनेक्शन। इसको यहाँ कनेक्शन देंगे, यहाँ पर दिए हैं। हो गया ना? हाँ, नीचे से देखा। अब थोड़ा देखते हैं आवाज़ देता है कि नहीं। करें ऑन? करो। अरे अभी भी दे रहे हैं। ठीक से नहीं बना है। हाँ? नहीं बना है। चलो अब सेकेंड राउंड में अब देखते हैं बनता है कि नहीं। इसे नीचे रख दो। अब देखते हैं, ऑन करो। इधर चिपो। अरे उसको और निकल जाएगा नहीं तो। हाँ वैसे ही करें। ठीक है, बन गया। हाँ। दूसरा वाला चेंज करो। बन गया। हाँ, अरे रहने वाह। दो इसने में। ऑफ करो गाड़ी। अरे वाह बन गया। ठीक है, चलो बन गया है इधर। अब इसको वापस लगा देते हैं। इसको वापस से वहाँ फिट करो जहाँ से निकलाया था वहाँ पे। उसके बाद टेस्ट करेंगे। उसके बाद होगा झींगा लाला हो। चलो लगाओ, ऑन करें। हाँ बस आवाज़। ये रहा इसके स्क्रू। ये वाला स्क्रू लगता है इसमें। ये 2 गो स्क्रू लगेगा। अब पे लगा रहे मिलियन। यार क्या दिखा हमको? नीचे कर दो। मैं कॉकरोच है क्या कहाँ? इसके अंदर? यहाँ पर पता नहीं। ए तेरी। लगाओ नटवा को। बताना मेरे को, इधर से करूँगा ऑन। उसके बाद पता चलेगा बना कि नहीं। ऐसे हम लोग बना रहे थे, बन गया। अभी उधर इंस्टॉलेशन चल रहा है, ऑन करना पड़ेगा गाड़ी मेरे को। तो फाइनली गाइस बन गया हम लोग का। अब देखते हैं, पहले इग्निशन ऑन करते हैं। बहुत बजता था ना पहले, अब नहीं बजेगा। इधर से चाबी डालेंगे। इसको ऑफ करो। अब नहीं बज रहा है, टक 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 का आवाज़। बन गया ना? इसको लगा वापस। तो हम लोग का बन गया। क्या चीज़, ये एसी वाला मोटर ख़राब हो गया था, तो हम लोग घर में ही बना लिए। सर्विस सेंटर जाना नहीं पड़ा। उसको डाल देना। हुआ डायरेक्ट से ठूसो। अभी ना जाएगा।
बस बन गया।